दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube वीडियो में। अगर आपको जो है फेसबुक स्टोरी में आवाज़ नहीं आ रही है, खुद की फेसबुक स्टोरी या फिर कोई दूसरे की फेसबुक स्टोरी आप देख रहे हैं और अगर उसमें आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप कैसे अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको देखिए जो फेसबुक ऐप है, इस पर आप ऐसे लॉन्ग प्रेस करेंगे। ठीक है, फेसबुक पे आप जो है दबाए रखेंगे। इस तरीके से आपको आई वाला बटन देखने मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको स्टोरेज एंड कैच पर क्लिक करके क्लियर कैच कर देनी है। उसके बाद आप यहाँ से देखिए इस तरीके से बैक आएंगे। बैक आने के बाद देखिए यह फेसबुक का ग्लिच होगा या फिर कोई अपडेट इशू होगा, तो फिर आप जो है क्या करेंगे, प्ले स्टोर ओपन करेंगे और यहाँ पर आप जो है फेसबुक सर्च करेंगे। ठीक है, फेसबुक सर्च करने के बाद आपके सामने इस तरीके से आएगा। यहाँ पर आप जो है अपने फेसबुक को अपडेट कर लेंगे। फेसबुक को अपडेट करने के बाद फिर आप रिट्राई करेंगे तो जो आपकी प्रॉब्लम है वह सोल्व हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी प्रॉब्लम भी सोल्व नहीं हो रही है, आपको फेसबुक में आवाज़ नहीं आ रही है, तो अब आप क्या करें। दोस्तों आपको जो है एक चीज़ और देखनी है कि जैसे कि आपको फेसबुक पर जो स्टोरी है उसमें आवाज़ नहीं आ रही। ठीक है, तो आप देखेंगे कोई दूसरी स्टोरी में भी अगर आपको आवाज़ नहीं आती है या आ रही है, और अगर आपको जो है कोई दूसरी स्टोरी देख रहे हैं अगर उसमें भी आवाज़ नहीं आती है, तो फिर आप जो है क्या करेंगे, एक बार जो है यूट्यूब या कोई दूसरी वीडियो जो है आप चलाकर देखेंगे, तो देखेंगे अगर उसमें आवाज़ आ रही है या फिर नहीं। अब जैसे कि अगर फेसबुक पर जो है आप किसी एक की स्टोरी देख रहे हैं उसमें आवाज़ नहीं आ रही, लेकिन किसी दूसरे की स्टोरी आप देख रहे हैं तो उसमें आवाज़ आ रही है, तो इसका मतलब कि जिसने जो स्टोरी लगाई है वह बिना सॉन्ग के लगाई है, उसमें आवाज़ नहीं है, या उसमें उसकी स्टोरी में ही कोई प्रॉब्लम है, इस वजह से आवाज़ नहीं आ रही है। क्योंकि आपको दूसरी जो स्टोरीज़ है उनमें आवाज़ आ रही है। ठीक है, नंबर सेकंड, अगर आपको सभी स्टोरीज़ में फेसबुक में जितने भी स्टोरीज़ है आप क्लिक करके देख रहे हैं, किसी में भी आवाज़ नहीं आ रही, तो यह फेसबुक ग्लिच हो सकता है। तो इस वजह से आप जो है प्ले स्टोर ओपन करके अपने फेसबुक को भी अपडेट कर लेंगे और जो मैंने आपको स्टेप बताए हैं आप वह करेंगे और फिर आप रिट्राई करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। एक बार आप देख लीजिएगा कि आपका फ़ोन जो है इस तरीके से म्यूट ना हो। ठीक है, अगर जो है साइलेंट पे होगा तो आप जो है इसको इस तरीके से करेंगे और जो आवाज़ है जैसे जैसे कि आप देखेंगे इस तरीके से इसको भी आप देख लेंगे कि यह आवाज़ आपकी यह है इस तरीके से यहाँ पर जो है बंद तो नहीं हो रही। आप इसको जो है इस तरीके से जो मीडिया जो साउंड है उसको आपको ऑन कर लेना है। ठीक है, तो फिर आपकी जो प्रॉब्लम है सोल्व हो जाएगी। इस तरीके से आप कर सकते हैं। थैंक यू, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।